हेलो दोस्तों, जीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं एलईडी बल्ब के स्पेयर पार्ट्स ऑल ओवर इंडिया जो है सप्लाई कर रहा हूँ, सबको पहुँचा रहा हूँ। तो यहाँ पे रिपेयरिंग स्पेयर पार्ट्स जो है ये त्रिपुरा भेजे गए थे। त्रिपुरा ये पहुँचने के बाद बायर ने वीडियो जो है मेरे साथ साझा किया है, और ये पार्सल मैंने स्पीड पोस्ट द्वारा यानी इंडिया पोस्ट द्वारा भेजा था। मजबूत पैकिंग। साबित